है वो होता है क्रिसेंडो डिक्रिसेंडो टाइप का। मतलब ऐसे धीरे धीरे इंक्रीज होता है और धीरे धीरे डिक्रीज होता है। ये जो मरमर होता है ये होता है क्रिसेंडो डिक्रिसेंडो टाइप का मरमर। और दूसरा कहाँ पे मिलता है याद है? अगर याद है तो चैट बॉक्स पे लिख के भेजो। और कहाँ पे मिलता है क्रिसेंडो डिक्रिसेंडो टाइप का मरमर? मैं बता देता हूँ, एओर्टिक स्टेनोसिस पे भी मिलता है। सेप्टल डिफेक्ट पे देखना पड़ेगा, याद नहीं है अभी मुझे। लेकिन एओर्टिक स्टेनोसिस पे मिलता है क्रिसेंडो डिक्रिसेंडो टाइप का मरमर। ठीक है। अब ये एक चीज, ये जो मरमर होता है ना, इसका इंक्रीज इन इंटेंसिटी और डिक्रीज इन इंटेंसिटी कहाँ पे मिलता है वो इंपॉर्टेंट है। ये दो तीन चीजों से इंक्रीज होता है कि अगर हम स्टैंडिंग पोजीशन पे हो, या फिर यहां पे डिक्रीज होता है स्क्वाटिंग पोजीशन पे, और लेग रेस पोजीशन पे। ठीक है। ये दोनों चीजों पे इंक्रीज और डिक्रीज होता है। और एक चीज पे और इंक्रीज होता है, वो होता है वल्सल्वा मैन्यूवर में। वल्सल्वा मैन्यूवर क्या होता है कि वल्सल्वा मैन्यूवर ये क्या होता है, नोज को पिंच करना पड़ता है, उसके बाद माउथ को भी क्लोज करना पड़ता है। उसके बाद हम क्या कोशिश करेंगे, टू ब्रीद आउट थ्रू द नोज। इससे भी इंक्रीज होता है इंटेंसिटी। क्लियर है? वल्सल्वा मैन्यूवर में भी ये इंक्रीज होता है। नेक्स्ट आते हैं रेस्ट्रिक्टिव पे। रेस्ट्रिक्टिव पे क्या मिलता है? रेस्ट्रिक्टिव में एस से हार्ट साउंड सुनने को मिलता है ड्यू टू टर्बुलेंस। क्योंकि वहां पे क्या हो रहा है, यहाँ पे डायलिटेशन नहीं हो पा रहा है ड्यू टू इनफिल्ट्रेशन ऑफ द कार्डियक टिश्यूज। यहाँ पे इनफिल्ट्रेशन है तो देयर इज डायलिटेशन का प्रॉब्लम है। डायलिटेशन डिक्रीज हो जाता है जिसकी वजह से स्मॉल सरफेस एरिया होता है, जिसके वजह से देयर विल बी टर्बुलेंट फ्लो। टर्बुलेंट फ्लो होगा तो देयर विल बी S3 हार्ट साउंड। एक होता है कॉन्स्ट्रिक्टिव पेरिकार्डाइटिस। कॉन्स्ट्रिक्टिव पेरिकार्डाइटिस बाद में भी पढ़ाएंगे, जब पेरिकार्डाइटिस पढ़ाएंगे। तो कॉन्स्ट्रिक्टिव पेरिकार्डाइटिस का बस ये देख लेना है कि मतलब छोटी छोटी दो तीन चीजें डिफरेंस बता रहा हूं। यहाँ पे मिड या लेट डायस्टोलिक मरमर होता है। यहाँ पे जो होता है, यहाँ पे क्या होता है कि
उसमें क्या था कि जुगुलर वेनस डिस्टेंशन किसमें था बताओ। इन दोनों का डिफरेंस बता रहे हैं। यहाँ पे जुगुलर वेनस डिस्टेंशन था डायलेटेड में। इसमें क्या होता है कि इसमें जो जुगुलर वेनस डिस्टेंशन है वो ड्रॉप नहीं करता है। कि अगर हम डीप ब्रेथ लेते हैं, जनरली क्या होता है, डीप ब्रेथ की वजह से देयर इज डिक्रीज इन जुगुलर वेनस डिस्टेंशन। लेकिन कॉन्स्ट्रिक्टिव पेरिकार्डाइटिस में ये जो फेनोमेनन है ये नहीं होता है। क्लियर है? डायलेटेड मायोपैथी में ठीक है। कोई रीजन, रीजन तुमको पहले एक चीज बता देते हैं। पहले ये देखो, ये इसको बोलते हैं कुशमोल साइन। क्या होता है कि कुशमोल साइन इज ए पैराडॉक्सिकल राइज इन जुगुलर वेनस प्रेशर। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कुशमोल साइन। कुशमोल साइन, इट इज ए पैराडॉक्सिकल राइज इन जेवीपी ऑन इंस्पिरेशन और ए फेलियर ऑफ फॉल इन जेवीपी विथ इंस्पिरेशन। क्यों? क्योंकि ये जो तुम रीजन पूछ रहे थे ना, देयर इज डिक्रीज या लिमिटेड, लिमिटेड या डिक्रीज्ड राइट वेंट्रिकुलर फिलिंग। कि क्या हो रहा है कि बेसिकली ये क्यों डिक्रीज होता है कि राइट वेंट्रिकल में यहां पे अगर फिलिंग कम होगा ना, तो यहां पे अगर फिलिंग कम हो रहा है तो एट्रिया पे वैसे ही प्रेशर है, तो एट्रिया पे वापस नहीं आ सकता ब्लड। इसलिए होता है कुशमल साइन में क्या होता है कि जेबीपी जो है, कि मान लो, मैं बता रहा हूं, ये मान लो हर्ट है। यहां पे क्या हो रहा है कि यहां पे पहले से ब्लड बहुत ज्यादा है राइट वेंट्रिकल में, तो एट्रिया में भी ब्लड ज्यादा होगा, तो देयर विल बी नो स्पेस फॉर द ब्लड टू बैक फ्लो। बैक फ्लो नहीं हो पाता, इसलिए यहाँ पे क्योंकि क्यों हो रहा है वो बाद में बताएंगे जब पेरिकार्डाइटिस पढ़ाएंगे। तो यहाँ पे याद रखना कुस्मल साइन पॉजिटिव मिलता है। तो ये क्लियर है कि नहीं कि कुस्मल साइन क्या है और क्यों हो रहा है? क्योंकि एट्रिया वैसे ही फिल्ड अप होता है पहले से ही, जिसकी वजह से डिस्टेंशन कम नहीं हो पाता। क्लियर है? रेस्पिरेटरी साइन वाला मतलब? अब आते हैं डायग्नोसिस पे। डायग्नोसिस पे क्या होता है कि डायग्नोसिस पे हम इको की बात कर रहे हैं, इकोकार्डियोग्राफी पे क्या क्या मिलता है। दो तीन चीजें देखनी होती हैं कि वॉल का थिकनेस, तीन चार चीजें पहले ही बता देता हूँ क्या क्या थिकनेस, हाँ क्या क्या देखना पड़ता है। वॉल का थिकनेस, इजेक्शन फ्रैक्शन, वेंट्रिकुलर कॉम्प्लायंस। इजेक्शन फ्रैक्शन बेसिकली होता है कि कॉन्ट्रैक्टिलिटी को डिफाइन करता है। इजेक्शन फ्रैक्शन कॉन्ट्रैक्टिलिटी ऑफ हार्ट। वेंट्रिकुलर कंप्लायंस कि कितना ब्लड एकोमोडेट कर पा रहे हैं वो होता है।
और लास्ट में क्या देखना है कि कोई वाल्व्यूलर डिफेक्ट है कि नहीं। अब आते हैं तीनों पे एक एक करके। पहले आते हैं डायलेटेड पे। डायलेटेड पे वॉल का थिकनेस क्या होगा? थिन होगा वेंट्रिकुलर वॉल। थिन वेंट्रिकुलर वॉल पहला। इजेक्शन फ्रैक्शन क्या होगा बताओ? इजेक्शन फ्रैक्शन डायलेटेड में ये क्या हो रहा है? यहाँ पे वॉल का जो है वॉल थिन हो गया है, तो इजेक्शन फ्रैक्शन विल डिक्रीज और इंक्रीज। बताओ। इजेक्शन फ्रैक्शन विल डिक्रीज और इंक्रीज। डिक्रीज, गुड। इजेक्शन फ्रैक्शन विल डिक्रीज, क्यों? क्यों क्या हो रहा है कि यहाँ पे जो है, यहाँ पे थिनिंग हो गया है, यहाँ पे थिनिंग ऑफ द वेंट्रिकुलर वॉल। तो जब वेंट्रिकुलर वॉल ही थिन है, तो यहाँ पे मसल उतना मास नहीं है कि कॉन्ट्रैक्टिलिटी, पहले ही बताया था कॉन्ट्रैक्टिलिटी डिक्रीजेस। उसके बाद क्या होगा? वेंट्रिकुलर कॉम्प्लायंस लंबा हो गया है, तो वेंट्रिकुलर जो कंप्लायंस होगा कि ये लंबा हो गया है पहले से, पहले अगर इतना था तो ये लंबा हो गया है। वेंट्रिकुलर कंप्लायंस विल इंक्रीज। उसके बाद यहाँ पे पहले ही बताया था, यहाँ पे माइट्रल रिगर्जिटेशन और ट्राइकास्पिड रिगर्जिटेशन देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये जो है ये स्ट्रेच आउट हो जाता है। स्ट्रेच आउट होने की वजह से जो एन्यूलर रिंग है वो भी स्ट्रेच आउट हो जाता है, जहां पे वल्व लिफलेट्स अटैच्ड होते हैं ना, तो वो भी स्ट्रेच आउट हो सकता है, जिसकी वजह से देयर में भी माइट्रल और ट्राइकास्पिड रिगर्जिटेशन। अब आते हैं हाइपरट्रॉफिक पे। हाइपरट्रॉफिक पे क्या हो रहा है? वॉल थिकनेस। यहाँ पे क्या हो रहा है? यहाँ पे वॉल थिकनेस पहले ही बताया था देर इज इंक्रीज, लेकिन जो इंक्रीज होगा वो एसिमेट्रिकल होगा। इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम पे ज्यादा होगा, दूसरे साइड पे उतना नहीं होगा। एसिमेट्रिकल इंक्रीज। इजेक्शन फ्रैक्शन क्या होगा? क्योंकि देयर इज इंक्रीज इन थिकनेस, तो मसल मस इंक्रीज कर रहा है, देयर विल बी इंक्रीज। लेकिन वेंट्रिकुलर जो कंप्लायंस होगा वो क्या होगा? यहाँ पे क्या हो रहा है? यहाँ पे ये थिकेंड हो गया है, इसलिए इजेक्शन फ्रैक्शन इंक्रीज कर रहा है। लेकिन यहाँ पे ये थिकेंड होने की वजह से यहाँ पे जो एरिया है वो डिक्रीज्ड है, जिसके वजह से वेंट्रिकुलर कंप्लायंस जो होगा दैट विल डिक्रीज। और इसके साथ साथ यहाँ पे माइट्रल वाल्व इज सक्ड इनटू इट, तो इसके वजह से देयर विल बी माइट्रल रिगर्जिटेशन। उसके बाद आते हैं रेस्ट्रिक्टिव पे। रेस्ट्रिक्टिव पे क्या हो रहा है? वॉल थिकनेस इंक्रीज हो रहा है, लेकिन वो सिमेट्रिकल है। दिस इज सिमेट्रिकल। वेंट्रिकुलर कॉम्प्लायंस विल डिक्रीज, क्योंकि यहाँ पे थिकनेस इंक्रीज हो रहा है, ऑब्वियसली थिकनेस इंक्रीज होगा तो कंप्लायंस डिक्रीज होगा। इजेक्शन फ्रैक्शन भी डिक्रीज होगा, क्योंकि प्रॉपर मसल्स नहीं है। प्रॉपर मसल्स वो पहले इन्वेड हो चुके हैं, इनफिल्ट्रेशन हो चुका है, फाइब्रोसिस हो चुका है, इसलिए फंक्शन नहीं कर पाता है। यहाँ पे भी माइट्रल रिगर्जिटेशन और ट्राइकास्पिड रिगर्जिटेशन देखने को मिल सकता है। तो माइट्रल रिगर्जिटेशन और ट्राइकास्पिड रिगर्जिटेशन यहाँ पे देखने को मिल सकता है। अब लास्ट में दो तीन चीजें, कॉन्स्ट्रिक्टिव पेरिकार्डाइटिस और रिस्ट्रिक्टिव, उसमें डिफरेंस क्या है? बेसिक डिफरेंस कॉन्स्ट्रिक्टिव पेरिकार्डाइटिस और रेस्ट्रिक्टिव कार्डियोमायोपैथी में। एक इसमें मिलेगा पेरिकार्डियल नॉक, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछते हैं कहाँ मिलता है पेरिकार्डियल नॉक। यहाँ पे नहीं मिलेगा, यहाँ पे माइट्रल और रिगर्जिटेशन और ट्राइकास्पिड रिगर्जिटेशन मिलता है, जो यहाँ पे नहीं मिलता है। यहाँ पे लो वोल्टेज मिलेगा इन ईसीजी। यहाँ पे लो वोल्टेज तो मिलेगा ही, साथ साथ यहाँ पे कंडक्शन में ब्लॉक मिलेगा।
कि एवी नोड से ऐसे नोड जा रहा है, ऐसे नोड से बंडल ब्रांच पे जा रहा है, तो वहां पे ब्लॉक मिलेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे यहाँ पे बंडल ब्रांच है, मेनली बंडल ब्रांच में मिलता है। यहाँ पे बंडल ब्रांच है, तो यहाँ पे क्योंकि फाइब्रोसिस हो गया है, तो हार्ट के मसल विल नॉट बी कॉन्डक्टेड सो इजीली, कि एक्साइटमेंट नहीं होगा, तो इसलिए कॉन्डक्शन ब्लॉक मिल सकता है इन केसेस में। उसके साथ साथ क्या मिलेगा, यहाँ पे थिकेंड पेरिकार्डियम मिलेगा, क्योंकि पेरिकार्डाइटिस है तो पेरिकार्डियम थिकेंड मिलेगा। यहाँ पे पेरिकार्डियम विल बी नॉर्मल। और लास्ट में क्या मिलेगा, लेफ्ट वेंट्रिकुलर एंड डायस्टोलिक जो वॉल्यूम होगा विल बी इक्वल टू राइट वेंट्रिकुलर एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम। क्यों? क्योंकि यहाँ पे सिमेट्रिकल एनलार्जमेंट होगा। यहाँ पे पेरिकार्डियम जो होगा, पेरिकार्डियम में सिमेट्रिकल एनलार्जमेंट होगा, लेकिन यहाँ पे क्या होगा, सिमेट्रिकल नहीं होता है। लेफ्ट वेंट्रिकुलर एंड डायस्टोलिक प्रेशर विल बी ग्रेटर देन राइट वेंट्रिकुलर एंड डायस्टोलिक प्रेशर, क्योंकि यहाँ पे सिमेट्रिकल नहीं होता। लास्ट में आते हैं कि इसमें क्या क्या पॉइंट्स टू टेक अवे फ्रॉम दिस क्लिनिकल पॉइंट्स। डायलेटेड, हाइपरट्रॉफिक और रिस्ट्रिक्टिव, तीनों में से क्या क्या पॉइंट्स है टू टेक अवे। पहले, डायलेटेड में देयर इज इंक्रीज रिस्क ऑफ थ्रोम्बोएम्बोलिज्म। यहाँ पे सिंकोप होता है, हाइपरट्रॉफिक में सिंकोप होता है, ये याद रखना जरूरी है, पहले ही बताया था। में लीड टू सडन डेथ, में लीड टू सडन डेथ। और लास्ट में रेस्ट्रिक्टिव में क्या होता है, जुगुलर वेनस डिस्टेंशन होता है, और साथ में कुस्मल साइन जो होता है वो पॉजिटिव मिलता है। क्लियर है?